हाँ चलो यहाँ पे आगे पढ़ो। क्या है देखो यहाँ पे वाई। वाई का साउंड क्या होता है य। वाई का साउंड य से क्या होगा यक। यक बोलते हैं ना वाई से। य। वाई का साउंड क्या होता है य। फिर आगे पढ़ो जेड। जेड का साउंड क्या होता है ज। जेब्रा बोलते हैं ना हम। जेड का साउंड ज। देखो यहाँ पे हिंदी में लिखा है ना। नीचे देखो जेड का साउंड क्या होता है ज। हो गया। तो ये फोनिक्स आपको रोज याद करने हैं, ठीक है अभी। हाँ फिर याद हो जाएंगे ना तो सबके साउंड्स आपको पता चल जाएंगे। ओके हाँ ऐसे कर दो, ऐसे कर दो।